नमस्कार, मैं हूं प्रशांत सिंह चौहान और आप देख रहे हैं अलार्म इंडिया न्यूज। जनपद एटा की थाना अलीगंज पुलिस ने 2 दिन पूर्व हुए राजवीर हत्याकांड का खुलासा करते हुए फरार चल रहे 3 अभियुक्तों को अवैध असला व कारतूस सहित गिरफ्तार किया है, जिन्हें गिरफ्तार किए जाने के बाद जेल भेजे जाने की कार्रवाई की गई है। सर, अलीगंज पुलिस ने गुड वर्क किया है, क्या है पूरा मामला? 21 तारीख को रात में एक व्यक्ति राजवीर सिंह लगभग उम्र लगभग 50 वर्ष की 3 लड़कों ने अमित, अजय और घनश्याम को डॉन ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। तात्कालिक छोटा विवाद था। अमित और अजय पे ट्रैक्टर है और राजवीर भी ट्रैक्टर है। रंजिश की वजह ये बताया जा रहा है कि राजवीर का ट्रैक्टर ज़्यादा प्रयोग होता था, इसलिए इनको खुंदस थी और ये दुष्ट प्रकृति के लड़के हैं, उनके टाइप के लोग हैं। इन्होंने अनावश्यक रूप से उससे विवाद करके उसको गोली मार दी, मौके पे मौत हो गई थी। अलीगंज पुलिस ने ताबड़तोड़ दबिशें देके मेहनत करके तीनों आरोपियों की गिरफ्तारी कर ली है। इनके तमंचों की भी बरामदगी हुई है और सुनिश्चित किया जाएगा कि इनको सख्त से सख्त कार्रवाई इनके खिलाफ हो। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय की तरफ से इस गिरफ्तारी करने वाली टीम को 10,000 रुपये का पुरस्कार दिया गया। पिलवा पुलिस ने वाइन रिकवर की है, कितनी क्वांटिटी में है और क्या इसमें कोई तस्कर भी गिरफ्तार हुए हैं? पिलवा थाना क्षेत्र में अवैध शराब बरामद हुई है, जो नाक के नीचे सुरंग बना के रखी गई थी। 50 पेटी अवैध शराब थी, वो रॉयल स्टैग प्रीमियम विस्की के नाम से, जो हरियाणा में सेल करने के लिए थी। ये इसके साथ ही अभी सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल अलार्म इंडिया न्यूज़ को और देश व दुनिया से जुड़ी खबरों को पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को।